Okay, students, so in the last class we were doing the difference between SER and RER. Endoplasmic reticulum ka structure humne pad liya tha. Ab humne padna tha the difference between the smooth endoplasmic reticulum and the rough endoplasmic reticulum. क्या डिफरेंस है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में कि स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की सरफेस जो है वो स्मूथ होती है एंड रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की जो सरफेस है दैट इज रफ. तो डिफरेंस ये है कि राइबोसोम्स का क्या फर्क पड़ा, मतलब बेसिक डिफरेंस अगर देखा जाए तो मेन थिंग तो राइबोसोम्स का डिफरेंस ही है ना, कि रफ सरफेस जो है दैट इज ड्यू द प्रेजेंस ऑफ राइबोसोम्स. Let us have a look at and about what ribosomes are. Ribosomes basically kya hai? Ribosomes are known as the protein factory of the cell because they help in manufacturing the proteins, and they have two parts, the larger subunit and the smaller subunit. The larger subunit plus the smaller subunit makes up a ribosome. Both the subunits are made up of both the subunits are made up of RNA plus proteins. Both the subunits are made up of RNA and proteins. Okay. Now, the next thing is ribosomes ki definition. Ye to ek bahut hi zyada important question hai that what are ribosomes? Ribosomes are the protein factory of the cell and ye aapko yaad rakhna hai, this is very important for you. Ribosomes are the macromolecular machinery of the cell that helps in manufacturing of protein. Prokaryotic ribosome hai jo एंड यूकैरियोटिक राइबोसोम है उसमें भी डिफरेंस है हमारा. प्रोकैरियोटिक राइबोसोम इज बेसिकली 70S राइबोसोम एंड यूकैरियोटिक राइबोसोम इज बेसिकली 80S राइबोसोम. दैट इज ड्यू टू द डिफरेंस बिटवीन द स्मॉल सब यूनिट एंड लार्ज सब यूनिट. आपको बस इतना ही जानने की जरूरत है. मेन थिंग है जो राइबोसोम है, राइबोसोम प्रोकैरियोटिक सेल में भी प्रेजेंट है और यूकैरियोटिक सेल में भी प्रेजेंट है. दोनों सेल्स में ये क्या काम करता है, प्रोटीन मैन्युफैक्चरिंग का. जो यूकैरियोटिक है, यूकैरियोटिक एंजाइम, यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर राइबोसोम्स रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ अटैच हो जाता है और यूकैरियोटिक प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर वो खुद से ही विदाउट एनी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कर देता है. सो द डिफरेंसेस इन द
राइबोसोम्स प्रेजेंस. सो फर्स्ट लिख लेते हैं, देयर आर नो राइबोसोम्स ऑन द सरफेस. नो राइबोसोम्स ऑन द सरफेस. देयर आर राइबोसोम्स प्रेजेंट ऑन द सरफेस. देयर आर नो राइबोसोम्स ऑन द सरफेस एंड देयर आर राइबोसोम्स प्रेजेंट ऑन द सरफेस. द नेक्स्ट थिंग इज दैट इट हेल्प्स इन मैन्युफैक्चरिंग ऑफ lipids and fats. These lipids and fats may be used to form new plasma membrane that is membrane biogenesis. देखते हैं व्हाट इज द देयर इन आरईआर. देयर आर राइबोसोम्स प्रेजेंट ऑन द सरफेस. इट हेल्प्स इन प्रोटीन मैन्युफैक्चरिंग. इट हेल्प्स इन प्रोटीन मैन्युफैक्चरिंग एंड इट आल्सो हेल्प्स इन formation of the digestive enzymes of the lysosomes. ठीक है. So that was the difference between smooth endoplasmic reticulum and rough endoplasmic reticulum. That is, ये function में difference क्यों आया? ये function में difference basically इसीलिए आया क्योंकि इनके ऊपर ribosomes attached होते हैं and smooth endoplasmic reticulum के ऊपर there are no ribosomes attached. Now transporting channel. As we know that ER is basically network of tubes and sheaths that forms a channel. Thus ER is also attached at the membrane of nucleus and also helps in transportation between nucleus and cytoplasm. Basically you can write here nucleus and cytoplasm या nucleoplasm and cytoplasm ही लिख सकते हो. cytoplasm. Okay, so that was all about the functions of the endoplasmic reticulum.
एंड द डिफरेंस बिटवीन द स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड द रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. अब यहां पे बात करते हैं अबाउट द मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स. मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स को मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स क्यों बोला जाता है? बिकॉज दीज ऑर्गेनेल्स हैव a membrane around themselves. This membrane resembles the cytoplasmic cell membrane. This membrane resembles the cytoplasmic membrane or the cell membrane or the plasma membrane. ठीक है? In composition and structure. In composition and structure. So that was all about that why membrane bound organelles are known as membrane bound organelles, because these are bounded by a membrane. Now hum baat karte hain about complex cellular machinery. Some complex cellular machinery ki. GA plus ER, nucleus plus ER. हमें पता है कि यूकैरियोटिक सेल है जो वो प्रोकैरियोटिक सेल के कंपैरेटिवली काफी ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता है. सो दिस इज द न्यूक्लियस. न्यूक्लियस की जो सरफेस है उसके ऊपर बहुत सारे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम्स अटैच्ड होते हैं. बहुत सारे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम्स अटैच्ड होते हैं एंड इट हेल्प्स इन द ट्रांसपोर्टेशन ऑफ सब्सटेंसेस फ्रॉम न्यूक्लियस टू साइटोप्लाज्म, क्योंकि ये एक चैनल की तरह एक्ट कर रहा है. दिस इज एक्टिंग एज अ चैनल. द अनदर थिंग इज गॉल्जी एपरेटस एंड एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. ये जो सिस्टर्नी of the Golgi apparatus है, in some cases these are also attached with the ER. And forms a complex cellular machinery. ये complex cellular machinery है जो अपने काम इस तरीके से करती है. ये जहां पे गॉल्जी एपरेटस में हमने पढ़ा कि SER क्या करता है. SER लिपिड्स एंड फैट्स को मैन्युफैक्चर करता है एंड RER प्रोटीन्स को मैन्युफैक्चर करता है. सो ये जो गॉल्जी एपरेटस है वो स्टोरेज ऑर्गन की तरह एक्ट करता है. तो वो SER में से लिपिड्स फैट्स एंड प्रोटीन्स को स्टोर करने का काम करता है. एंड ये स्टोरेज कैसे होती है? ये स्टोरेज होती है with the help of formation of these complex cellular machinery structures. So, now, our next topic is lysosomes.
lysosomes. What lysosomes are? Lysosomes are sac or bag-like structures that are filled with digestive enzymes. So what lysosomes are basically? Lysosomes are sac or bag-like structures. Membrane bound, this is the membrane and these are the enzymes. This is a lysosome. अब देखो ये सभी की जो सेल मेम्ब्रेन है, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स की जो सेल मेम्ब्रेन है वो किसकी फॉर्म्ड होती है? लिपिड्स, फैट्स, बेसिकली द प्रोटीन्स एंड लिपिड्स की फॉर्म होती है. एंड इसको बनाता कौन है? SER helps in the formation of these lipids. उसमें आपको एक इम्पॉर्टेंट चीज करनी है, what is membrane biogenesis? अभी मैंने आपको 5 मिनट पहले डिस्कस किया अबाउट द membrane biogenesis. दिस टेल्स दैट हाउ मच यू आर अटेंटिव while watching the video and how much you are able to understand it. ठीक है, तो membrane biogenesis के बारे में आप recapitulate करो. Okay, let us go to the lysosomes. इसका answer मैं video के last में बताऊंगी. Now, lysosomes and enzymes. Lysosomes helps in digestion. The digestion in lysosome क्या मतलब हुआ? Golgi apparatus में हमने एक चीज को पढ़ा था कि Golgi apparatus क्या करता है, ये simple sugars को complex sugar में convert कर देता है. सिंपल शुगर्स आर कन्वर्टेड इन टू कम्प्लेक्स शुगर. लाइजोसोम्स क्या करते हैं बेसिकली? लाइजोसोम्स का क्या काम है? लाइजोसोम्स ब्रेक द ऑर्गेनिक मटीरियल, कम्प्लेक्स किसी भी काइंड के ऑर्गेनिक मटीरियल को सिंपल ऑर्गेनिक मटीरियल में कन्वर्ट कर देता है. दिस इज ड्यू टू the property of the enzymes that are present in the lysosomes. Lysosomes are able to break up any food particle, bacteria, other substances into fragments. This is due to the property of special kind of enzymes that are present. This is the word used for present. ये मैंने present लिखा है, plus anti. We can write it as present. Present का शॉर्ट हैंड फॉर्म है, तो इसको present ही याद रखना है, कुछ और नहीं करना है. Special kind of enzymes that are present in it. ठीक है, lysosomes में digestive enzymes होती है एंड इन डाइजेस्टिव एंजाइम्स की वजह से ये कुछ भी किसी भी चीज को क्या कर सकता है? डाइजेस्ट कर सकता है. दीज डाइजेस्टिव एंजाइम्स
are formed in, are manufactured rough endoplasmic reticulum. अब देखो, हमने सेलुलर ऑर्गेनेल्स की जब इंट्रोडक्शन को किया था, तो सेलुलर ऑर्गेनेल्स के इंट्रोडक्शन को करने में मैंने आपको एक चीज बताई थी, दैट वाज द लेबर डिवीजन, कि हाउ डज अ सेल इज एबल टू डिवाइड इट्स फंक्शंस इनटू डिफरेंट काइंड सो दैट इट इज एबल टू सपोर्ट द कॉम्प्लेक्स बॉडी स्ट्रक्चर ऑफ द मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक बॉडी. सबसे पहले ऑर्गेनेल जो हमने की, दैट वाज सबसे पहले जो ऑर्गेनेल हमने की, दैट वाज द गॉल्जी अपरेटस. गॉल्जी अपरेटस में मैंने कौन सी बात की, दैट इट हेल्प्स इन स्टोरेज एंड डिस्पैचिंग, पैकेजिंग एंड डिस्पैचिंग ऑफ द सब्सटेंसेस दैट आर फॉर्म्ड इन रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. तो उसके बाद हमने बात की थी मशीनरी की, कि कम्प्लेक्स सेलुलर मशीनरी है जो एक एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम फॉर्म करता है. कैसे? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम न्यूक्लियस के साथ ज्वाइन कर देता है या फिर गॉल्जी अपरेटस के साथ ज्वाइन हो जाता है. तो इस तरीके से वो क्या करता है, कम्प्लेक्स सेलुलर मशीनरी या फिर कम्प्लेक्स सेलुलर बॉडी को फॉर्म करता है. तो अब हमने देखा कि गॉल्जी अपरेटस इज रिलेटेड टू द वर्क डन बाय एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड लाइजोसोम्स आर रिलेटेड टू द वर्क डन बाय एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम्स. क्योंकि लाइजोसोम्स में जितने भी एंजाइम्स हैं, ये किसने बनाए हैं, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ने बनाए हैं. एंड फर्दर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के फंक्शंस की बात करते हैं. अब हम फंक्शंस ऑफ, सॉरी, वी हैव टू टॉक अबाउट द फंक्शंस ऑफ लाइजोसोम्स. या फंक्शंस ऑफ लाइजोसोम्स, द फर्स्ट फंक्शन इज it acts as waste disposal system. It acts as digestion material, digestive enzymes, basically the digestive enzyme. Lysosome is the only organelle that performs, that is responsible for intracellular digestion. सेल के अंदर अगर डाइजेशन हो रही है तो वो किसकी वजह से हो रही है, लाइजोसोम की वजह से हो रही है. ठीक है, लाइजोसोम इज द ओनली ऑर्गेनेल दैट परफॉर्म इंट्रासेलुलर डाइजेशन. और यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर ये ओनली सोर्स है जो क्या करता है, डाइजेशन को कंप्लीट करता है. फॉर एग्जाम्पल इन अमीबा, पैरामीशियम एंड पॉरे फेरेंस. नाउ अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट अबाउट द फंक्शन ऑफ लाइजोसोम्स. लाइजोसोम्स फर्स्टली तो वेस्ट डिस्पोजल सिस्टम की तरह एक्ट करता है, कि जितना भी वेस्ट है ना, उसको क्या करता है, डाइजेस्ट कर देता है. सिंपल से सिंपल चीज में कोई वॉर्न आउट ऑर्गेनेल है या फिर कुछ भी और है, ये वैसे बेसिकली जो फोर्थ पॉइंट में लिखवाने जा रही हूँ, दैट इज द फंक्शन, दैट इज द कॉन्टिन्यूशन ऑफ द फंक्शन ऑफ द लाइजोसोम. बट इसको हम डिफरेंटली क्यों लिख रहे हैं, बिकॉज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन के आता है आपका. वेस्ट डिस्पोजल सिस्टम की तरह एक्ट करे बिकॉज इट इज डिस्पोजिंग ऑल द वेस्ट मटीरियल दैट इज एक्यूमुलेटेड इन द सेल. सेल की सफाई कर रहा है, ठीक है, दैट इज एक्टिंग एज अ मेड ऑफ द सेल. जो मेड सफाई करती है घर में, उसकी तरह ये एक्ट कर रहा है. Digestive enzymes present है, तो ये digestion में help करता है. ठीक है, कि कोई भी food particle है उसको simpler substances में convert कर देता है, waste material को बाहर निकाल देता है. Lysosomes are the only organelle that perform intracellular digestion, especially in unicellular organisms. Amoeba में हमने देखा है, amoeba क्या है, unicellular organism है,
इन डिटेल आप अमीबा में डाइजेशन पढ़ोगे 10th क्लास में, तब आप पढ़ोगे कि अमीबा में डाइजेशन है जो दैट इज टोटली टेकन अप बाय लाइसोसोम्स। लाइसोसोम्स ही सारी डाइजेशन कर रहे हैं, क्योंकि लाइसोसोम्स ही ऐसे डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं जो डाइजेशन करवा पा रहे हैं। लास्ट पे इफ अ सेल क्रिएट्स अ मेस ड्यू टू एनी मेटाबॉलिक डिसफंक्शनिंग देन इफ अ सेल क्रिएट्स अ मेस ड्यू टू मेटाबॉलिक फंक्शनिंग देन लाइसोसोम ईट्स अप द होल सेल। दिस मीन्स इट डिस्ट्रॉयज इटसेल्फ एज वेल एज द सेल। थस लाइसोसोम्स आर ऑल्सो नोन एज सुसाइड बैग्स। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थ्योरेटिकल में आपको कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं लिखाएगा, तो आप ये लिख लो। एंड अगर यही क्वेश्चन आप लिख दोगे ना अपने बोर्ड एग्जाम्स में, स्कूल एग्जाम्स में, आई एम श्योर कि इस क्वेश्चन में आपके फुल मार्क्स आने वाले हैं। जो भी क्वेश्चन मैं लिखवाती हूँ बेसिकली, अगर उसको एज इट इज आप अपनी स्कूल बोर्ड में समझ के कंसेप्चुअली लिख दोगे तो यू विल गेट फुल मार्क्स फॉर दैट। थस लाइसोसोम्स आर नोन एज सुइसाइड बैग्स, क्योंकि ये बैग लाइक स्ट्रक्चर है। एंड कई बार अगर सेल है, देखो इसका क्या मतलब हुआ, सुसाइड कर लेता है, ये सेल को भी खा लेता है, खुद भी बर्स्ट अप हो जाता है, ये खुद ही पूरे सेल को बर्स्ट अप कर देता है। अगर ये ऐसा काम ना करे, अगर ये सेल को बर्स्ट अप ना करे, तो क्या होगा, सेल क्रिएट करेगा मेस, सेल कैन कन्वर्ट इनटू द कैंसरस सेल, या फिर समटाइम्स वो मेल फंक्शनिंग भी कर सकता है, मेल फंक्शनिंग भी कॉज कर सकता है। इसी वजह से बोलते हैं कि लाइसोसोम्स सुसाइड बैग्स हैं, एंड ये काम करना भी जरूरी है। अगर लाइसोसोम्स नहीं करेंगे तो हमारा सेल क्या करेगा, सेल पूरी बॉडी में, एक सेल इन्फेक्ट हुआ फर्दर हो बाकी सारे सेल्स की तरफ इन्फेक्शन पहुंच रही है, एंड द होल टिश्यू इज इन्फेक्टेड, देन होल द ऑर्गन, एंड द ऑर्गन फेलियर कैन टेक्स प्लेस। अगर कोई भी ऑर्गन फेल हो गया हमारी बॉडी का तो हम खत्म। तो इस चीज को लाइसोसोम प्रिवेंट कर लेता है स्मॉल स्केल पे। अगर बीमारी ही इतनी ज्यादा इंक्रीज होगी, अगर आप बोलोगे कि कोई आदमी है वो बहुत ही ज्यादा स्मोक कर रहा है, उसको लंग कैंसर हो गया, तो उसको लाइसोसोम्स ने क्यों नहीं प्रोटेक्ट किया, अरे भाई उसकी गलती है ना, वो क्यों इतना स्मोक कर रहा है कि उसकी सेलुलर मशीनरी ही सारी डिस्टर्ब हो गई, उसके टिश्यूज ही सारे खराब हो गए, उसकी जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज है वही सारी डिस्टर्ब हो रही है, तो उस केस में ऐसा कुछ नहीं हो सकता। लेकिन हर बंदे को कैंसर नहीं हो रहा है, बट हर बंदे का सेल जरूर मैसअप कर रहा है, कोई ना कोई सेल जरूर मैसअप कर रहा है, उसको कौन कंट्रोल कर रहा है, लाइसोसोम्स। ओके, membrane biogenesis, the formation of cell membrane is known as membrane biogenesis. And isko karta kaun hai, SER performs this function. Okay students, so that was all about today's class. I hope you got and you understood. Thanks for watching. Thank you so much.